हेलो वेलकम कैन वी आर सॉल्विंग सम कन्वेंशनल क्वेश्चन ऑफ पावर प्लांट टॉपिक इज आईसी इंजन क्वेश्चन नंबर 37 फ्रॉम सिविल सर्विस मेन 2014 इज द फॉलोइंग डाटा रेफर टू ए फोर स्ट्रोक फोर सिलेंडर डीजल इंजन सिलेंडर डायमीटर 36 सेंटीमीटर स्ट्रोक 40 सेंटीमीटर स्पीड 315 आरपीएम इंडिकेटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर 7 बार ब्रेक पावर 250 किलोवाट फ्यूल कंजप्शन 80 किलोग्राम पर आवर एनर्जी वैल्यू 44 मेगाजूल पर किलोग्राम एयर कंजप्शन 30 किलोग्राम पर मिनट कूलिंग वाटर सर्कुलेटर 90 किलोग्राम पर मिनट विद राइज इन टेम्परेचर 38 डिग्री सेल्सियस एग्जास्ट गैस टेम्परेचर 324 डिग्री सेल्सियस एंड रूम टेम्परेचर 45 डिग्री सेल्सियस सी पी एयर इज इक्वल टू 1.005 किलो जूल पर किलोग्राम पर डिग्री केल्विन सी पी गैस इज इक्वल टू 1.05 किलो जूल पर किलोग्राम पर डिग्री केल्विन सी पी स्टीम इज इक्वल टू 2.093 किलो जूल पर किलोग्राम पर डिग्री केल्विन इन एग्जास्ट गैसेज पार्शियल प्रेशर ऑफ स्टीम इज 0.03 बार एंड फ्यूल कंटेंट 13% H2 फाइंड मैकेनिकल एफिशिएंसी इंडिकेटेड थर्मल एफिशिएंसी ब्रेक स्पेसिफिक फ्यूल कंजप्शन ड्रा हीट बैलेंस शीट फॉर द इंजन इन अर्ली बेसिस इंडिकेटेड पावर सो दैट इज पी एल एन ए एल ए एन के 2/60 2 is used because engine is 4 stroke K is for number of cylinder and RPM A cross section area L stroke length P PMEP is your mean effective pressure so these are PMEP 7 bar L is 40/100 meter A is 5/4 36/100 square again that is cross section area N is 3/5 RPM K is number of cylinder so IP comes out as 299103 watt or 299103 kilowatt and BP is given as 250 kilowatt so mechanical efficiency is given by IP that is 83.58% so as fuel contains 30% H2 so it can be taken as 0.13 × 2 or 0.26 kg of H per kg of fuel okay. So and the chemical reaction involving hydrogen is to form water is 2H2 plus O2 leads to 2H2. It means 4 kg of H produces 30 kg of H2O. Okay, so it means 1 kg of hydrogen produces 9 kg of 4 kg produces 36 kg and 1 kg produces 9 kg and now the hydrogen quantity is 0.26 kg per kg of fuel, so 0.26 kg of hydrogen produces this much and total mass of fuel is 80 kg, so the amount of H2O produced is 187.2 kilogram per hour, okay. And total mass of exhaust gases is your MA plus MF and mass of air supplied per minute is 30, so per hour it is 30 plus 60, 30 into 60 and mass of fuel is 80 per hour. So total mass of exhaust gas is 180 kilogram per hour and mass of dry gas is so the residual mass has to be subtract H2O produced then we get the mass of dry gas is that will be 169.2.8 kilogram per hour. So now we have mass of dry gas so we can find out heat lost by exhaust gas is so that is 4959.05 kg. So now it is given that the properties the steam partial pressure of the steam in the exhaust gas is 0.03 bar and steam in the fuel is 324 degrees Celsius. Steam temperature is 324 degrees Celsius. Okay, and the room temperature is 45 degrees. Assuming that the all the steam saturation pressure according to 0.03 bar is 45 degrees Celsius and latent heat is 2500. So heat enthalpy change of steam or water per kg is 2500 and plus this is superheat. Okay. And this is Cp for steam is 2.093 so it will be 3083.947 kilojoule per kilogram and heat carried by the steam is so this is per kilogram and the total steam is 187.2 so total amount of steam formed is 187.2 into this
पर आवर एंड हीट टेकन बाय कूलिंग वाटर मास ऑफ कूलिंग वाटर सीपी ऑफ कूलिंग वाटर इनटू टेंपरेचर ऑफ कूलिंग वाटर सो दिस इज 8577 T6 केल्विन पर आवर एंड हीट सप्लाइड बाय द फ्यूल इज एम एफ इनटू सी दिस इज दैट इज 80 × 44 × 30 एंड इंडिकेटर थर्मल एफिशिएंसी इंडिकेटर पावर बाय यूटिलाइज बाय फ्यूल पर सेकंड सो दिस इज द हीट सप्लाइड बाय फ्यूल पर आवर सो इट डिवाइडेड बाय 36 नो दैट बी हीट सप्लाइड बाय फ्यूल पर सेकंड एंड इंडिकेट पावर इज 299103 सो द एफिशिएंसी कम्स आउट एज 0.3059 or 30.58% एंड ब्रेक स्पेसिफिक फ्यूल कंजम्पशन इज मास ऑफ फ्यूल ब्रेक पावर मास ऑफ फ्यूल पर आवर सो दैट इज 80 इज द मास ऑफ फ्यूल कंज्यूम पर आवर एंड बी पी दैट इज 0.32 kg/kWh एंड हीट बैलेंस शीट नाउ कैन बी पेयर सो दिस इज हीट सप्लाई बाय फ्यूल एंड एज वी हैव इंडिकेटर पावर सो वील फाइंड आउट द एनर्जी कंज्यूमिंग वन आवर सो दैट ऑन द आवरली बेसिस हीट कैट बाय द कूलिंग वाटर इज दिस हीट कैट बाय दाइज इज दिस एंड हीट कैट दिस एंड हीट अनकाउंटेड कैन बी फॉलोड बाय एडिंग 1, 2, 3, 4 एंड सब्ट्रैक्टिंग फ्रॉम टोटल हीट 510274